हेलो दोस्तों, आज हम इस ओरिएंट फैन है इसका जो बैरिंग चेंज करेंगे। चलिए देखते हैं कैसे बैरिंग चेंज किया जाता है इसका। चलो दोस्तों, ये वायर जो है ये वायर हम इसको निकालेंगे। और ये 3 नट है दोस्तों, इसको खोलेंगे। देखिए दोस्तों, देखिए पूरा कट गए। ये वायर हम ऊपर कर लेंगे दोस्तों। बैरिंग दोस्तों पूरी तरह से कट चुके हैं। शाफ्ट भी कट चुके हैं दोस्तों। सिर्फ इधर का ही दोस्तों कट चुके हैं, इसको हम पंच कर लेंगे। ये देखिए, ठीक है दोस्तों, हम इसका बैरिंग निकालते हैं। तो कूलर है, इससे हम बैरिंग निकालेंगे।
इससे 1 नंबर 2 नंबर के वायरिंग निकलते हैं। पहले हम 1 नंबर निकालेंगे, ये वायरिंग निकालेंगे। और इसे हम पिन लगाएंगे इसका। निकालते हैं। ठीक है दोस्तों, वीडियो को निकाल लिया दोस्तों। से देखिए, हमने 1 नंबर निकाल लिया, अभी 2 नंबर की वायरिंग निकालते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, इसको 2 नंबर को निकाल लिया। बस हम साफ कर लेंगे। हम इसको भी साफ कर लेंगे।
फिटिंग कर लिए दोस्तों। अब इसको स्क्रू मार देते हैं, चेक करते हैं। उसके बाद हम दोस्तों ये वायर चेक कर लेंगे, ताकि फिटिंग करने वक्त क्या होता है, कभी कल कि कट जाता है तार। इसका वाइंडिंग हम एक बार चेक कर लेंगे। वाइंडिंग सही है दोस्तों। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।